जय हिंद दोस्तों, गुड इवनिंग। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एफ के इन्फॉर्मेशन। तो दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल एफ के इन्फॉर्मेशन पे। तो दोस्तों, बस आज फाइनली असम पुलिस का एग्ज़ाम ख़त्म हो चुका है। और दोस्तों, पेपर इतना हार्ड नहीं था, बस इजी पेपर था। बस अभी घर पे रूम पे आया हुआ है, अभी कल निकलना है घर के लिए। दोस्तों, बस अभी खाना वगैरह पका के खाना है, फिर घर के लिए जाना है कल। तो दोस्तों, आते वक्त एक वीडियो शूट किया था, तो आप सबको दिखाऊंगा आर्मी ट्रक का पावर। देख सकते हो कितना तगड़ा भागता है आर्मी का ट्रक। तो दोस्तों, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आप लोग वीडियो पे बने रहें। और दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। The disappointment is on you. It is your fault, and you go through failure alone. But failure has made me who I am today. Failure gives you two choices. You stay down or you get up. Well, I'm up, and I am fired up because I have figured it out. तो दोस्तों, आई होप आप सबको वीडियो अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। और दोस्तों, मिलते हैं बहुत जल्द अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।